हेलो ममाज एंड डैडास। वेलकम टू माय चैनल मॉम डॉटर डिम्पी। स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे चैनल पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले गाइस। हैप्पी दिवाली ऑल ऑफ यू। आई होप आपकी दिवाली बहुत अच्छी गई हो और आने वाले बहुत सारे सालों में भी आपकी दिवाली ऐसे ही बहुत ज़्यादा अच्छी जाए। तो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आपने खूब इंजॉय किया होगा। दिवाली का सेलिब्रेशन ही कुछ ऐसा होता है इंडिया में कि लोग सालों साल से दिवाली की तैयारी करते हैं। और मैंने कुछ डीआईवाई बनाए हैं, आप देख सकते हैं मेरी इस वीडियो में। कुछ खास करने का मौका नहीं मिला क्योंकि बेबी भी अभी छोटी है और ज़्यादा कुछ करने का मौका नहीं दिया। तो आई होप आपका वीडियो आज आपको अच्छा लगे क्योंकि मैंने कुछ घर में ही एनवायरनमेंट से ही रिलेटेड कुछ चीज़ें बनाई हैं जो बहुत अच्छी थी। और थैंक यू सो मच गाइस, कीप वॉचिंग माय चैनल और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, बाय बाय।